हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। तो आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं गेमिंग कीबोर्ड को। एंड कॉम्बो पैक है, इसमें कीबोर्ड माउस दोनों बिल्ड है। इसमें कीबोर्ड और माउस दोनों हैं। ANT ई स्पोर्ट्स KM540 अच्छा कीबोर्ड है। मैंने इसे नेहरू प्लेस से ख़रीदा। आप इसको ऑनलाइन ख़रीदना चाहें तो ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। पहले मेरे पास कीबोर्ड था डेल का, काफ़ी अच्छा था। मैं सोचा कि शायद थोड़ा सा अपडेट हुआ जाए। तो फास्टली इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। मेटल बॉडी का इसके साथ मेनू दिया रखा है और इसमें सारी की सारी इसकी शॉर्टकट की हैं, यानी कमांड्स हैं। फंक्शन की का क्या क्या यूज़ है, जैसे कि F1 पर म्यूज़िक और ये सब इसमें टोटली दिया रखा है। काफ़ी अच्छा है ये। F1 F2 जितनी भी शॉर्टकट है सब डायरेक्टली दिए गए हैं। तो ये फंक्शन की के साथ यूज़ होंगे। ये कार्ड दिया रखा है, इस पर कंपनी का एड्रेस। इसके साथ एक गिफ्ट कूपन भी मिला है 500 रुपये का। चलिए से ये है हमारा माउस। फुली मल्टी फंक्शन के साथ है। केबल भी काफ़ी अच्छी कंडीशन से है। इन सब का यूज़ वैसे तो मुझे पता है और मैंने सारी वीडियो में डाल रखा है बस। तो मैंने इसे अपनी कंप्यूटर टेबल फिट कर दिया है। जल्दी से मैं कर लेते हैं और यूज़ करके देखते हैं। तो कुछ इस तरह से इसका लुक आ रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ग्रीन, रेड, पिंक, ब्लू लाइट है और ये फंक्शन की के पास जो ये लाइट का बटन दे रखा है, इसी पर ये एक्टिव होगी और फंक्शन की के साथ यूज़ करेंगे। 3 टाइप लाइट है इसके अंदर। तो यूज़ करके देखते हैं माउस कैसे काम कर रहा है इसका। काफ़ी अच्छा स्मूथली काम कर रहा है। फास्टली है, काफ़ी अच्छा है।